हेलो। हाँ शॉट शॉट थोड़ा अंगा लगा इसे, थोड़ा अंगा लगा भाई, थोड़ी नीचे रह गया बैट का ना, पूरा बैट घुमाया मारेगा बढ़िया ओए एक विकेट बची कोई खेल लेने दे, मारन लगा भाई वो ठीक है। आजा लास्ट बॉल एक के पूरे 4 के लिए वाइट ये अरे उसने बॉल लेने दे यार, बॉल ले जाओ, हर बात रिएक्ट करे जाओ। आजा खेल लिए कि किसकी क्या करोगे हमारा दौरे ज्यादा बढ़वा दिया अंकित के गल खाया आपने एक उठा के एक ओवर में तो खाए हैं शॉट वो वाला बढ़िया स्पीड ड्राइव मार कुछ नहीं और सारे और खत्म नहीं गए आराम से खेलना अगर लास्ट यार कोई गोल नहीं, कुछ नहीं।
वाचा करके आ रही है इसको विकेट के आगे दो पैर ले बैठ दे यार दूसरा सारे सेम है दोनों विकेट किसी में पैर आ रहा है चौका हो गया क्या शॉट यार शॉट शॉट है यार चौका प्यारा हो रहा है इसमें आगे 20-25 प्यारा हो रहा है वो देखते हैं अरे वो बचा दिया बढ़िया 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 40 का ना टारगेट 60 रनों का है और तब भी है यार बोल जब ओ यार क्या पानी ऊपर जा रही है छिटके से नहीं पता लगता इतना आगे से बता दियो भाई घर के ऊपर का बॉल है यार ये कभी ले ये नहीं कोना बना और बंदा बॉल से ऊपर से जा रही है अपने तो टप्पा के ओए वीरे तू आ यार किसने ना बिना एक दूसरे को तो बोले बैठ तो बोल रहा है छोटी-छोटी बात वीर बोलने का तो मुझे एक बार ट्राई बहुत सही यार ये कैसी बात कर बहुत नु मारे क्या छोटे यार यार की बॉल पे तू शॉट मार के आगे एक कंपैरिजन है यार ठीक है तो चलो आपकी डालेगा भैया हाँ इसको दे दियो आज यार ये छोड़ दे
5 बॉल में 5 बॉल 17 यार तू बोलते नहीं कुछ आ जाओ जब 4 बॉल 17 इसके के मारे हैं 3 बॉल छोड़ा भाई ये पैर पर डालना है 5 जी साले ठगी बोल दिया 2 बॉल छोड़ा वो हीरो ने चेस करना हीरो पर ऊपर की साइड आ गया हीरो पर की साइड आ गया खेल आ जाते कोई दिक्कत नहीं है 2 बॉल छोड़ा आराम से ले कोई दिक्कत ना हार गया अरे सीरियस खेल रही थी जीतना था भाई बॉलिंग करानी पड़ेगी Come on.